ये जो एक वीडियो देख रहे हैं आप, एक सज्जन अकेले में कुछ ऐसे एक्टिविटी कर रहे हैं और फिर थोड़ी देर रुकते हैं और वो गिर जाते हैं, उनका हार्ट फेल हो जाता है। तो इससे कैसे बचा जाए? जब हम अकेले में हैं, कोई ऐसी चीज़, ऐसा सिम्पटम हमें फील हो कि जो पहले कभी नहीं हुआ हो, अनयूजुअल सिम्पटम जो होता है वो हार्ट से संबंधित होता है, ब्रेन से संबंधित होता है। तो इमीडिएटली हमें, अकेले हैं तो क्या करना है, एक होता है कफ सीपीआर, खांसी से हम कैसे अपने हार्ट का सीपीआर कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, इमीडिएटली ये खून को पतला करने वाली दवाई अपने मुंह में डालनी है और गहरा सांस भरना है। इसको हम बोलते हैं कफ सीपीआर। ये हार्ट को पंप करता है और अकेले में ये प्रैक्टिस हमें तब तक करनी है कि जब तक कोई दूसरा हेल्पिंग हैंड ना आ जाए और हम बिल्कुल अपने आप को ठीक फील ना करने लगें।